खोल। अरे आराम से खोलना, चीर फाड़। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. ये घर में एक होम सेटअप डीजे सिस्टम लगा हुआ है। ये एम्पलीफायर, ये पुराना होम थिएटर का स्पीकर रखा हुआ था, और उस एम्पली में बजाने के लिए एक ये सबवूफर है। जो ये इसमें सबवूफर लगा हुआ वो रेबल ऑडियो का है। और ये जो एम्पली है आंध्रा से मंगाया था मैं, जो भाई का नाम है राकेश। और ये रेबल ऑडियो वूफर जो है, ये जो वूफर है वो सिमरजीत सिंह करके हैं, उनसे मंगाया था। तो इसमें साउंड कैसे प्ले होता है, कैसे चलता है, बेस कैसे है, अभी आपको चला के दिखाता हूँ। देखो इसमें सब 50-50 है, पूरा किसी का बड़ा नहीं है, फिर भी इसका बेस क्वालिटी बहुत बेस्ट है। होम डीजे कपूर की आवाज में